अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। आज हम रिपेयर करने जा रहे हैं इंजो कंपनी का एक पावर बैंक है। इंजो कंपनी का एक पावर बैंक है जिसका मॉडल नंबर है क्यूब 2। ठीक है, बाद बात लोग पूछते हैं कि मतलब फ़ोन मोबाइल फ़ोन को तो खोलने की ओपनिंग टेक्निक्स वगैरह सब हर चैनल पे हर वीडियोस में बता दी जाती हैं, लेकिन पावर बैंक को ओपनिंग या पावर बैंक का जैक रिप्लेस करना बहुत कम जगहों पे मतलब बताया जाता है। हर एक मॉडल के लिहाज से या उसको खोलना या उसको जैक चेंज करना, ये टेक्निक्स वगैरह। ठीक है, पावर बैंक एसएमडी कंपोनेंट्स के साथ बना हुआ होता है ज़्यादातर, बहुत कम उसमें फिर वो जो थी ऑन बोर्ड उसमें लगाए जाते हैं कंपोनेंट्स। ठीक है, तो इसीलिए ज़्यादातर में एसएमडी कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं, जिसको आप इजीली रिपेयर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसको चार्जिंग रिप्लेस करना, अगर आप मोबाइल फ़ोन का काम करते हैं या नॉर्मली इलेक्ट्रॉनिक्स की थोड़ी सी भी नॉलेज रखते हैं तो आप इजीली इसको काम कर पाएंगे। ठीक है, क्यूब 2 को खोलने के कोई इतना कोई बड़ा इशू नहीं है इनको खोलना, पावर बैंक का किसी को भी। इनकी जस्ट लेयर्स होती हैं जिससे इसकी ग्रिप बनी हुई होती है। ठीक है, आप किसी को भी खोल सकते हैं। तो चलिए मैं इसको खोल लेता हूँ जल्दी से। बिल्कुल डैमेज हो गई है जगह। ठीक है, सबसे पहले हम इसकी वायर्स को डिसोल्ड करते हैं। इसको रखते हैं साइड पे और इसके ऊपर हम फ्लक्स लगाते हैं। फ्लक्स आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैकेनिक वालों के पेस्ट फ्लक्स जो होते हैं वो काम करने के लिए बहुत ही अच्छे होते हैं, जिससे कि आप इजीली क्लीनिंग वगैरह कर सकते हैं और आप इजीली फ्लक्स को यूज़ कर सकते हैं। बाज़ का इस तरह होता है प्रॉब्लम ना कि आप जब भी फ्लक्स के बगैर सोल्ड करते हैं या तो सोल्डरिंग काफ़ी के साथ ही चिपक रही होती है, या तो फिर बोर्ड के साथ लगती है तो वो ज़ाया हो रही होती है वायर। फ्लक्स के साथ आपका ये काम थोड़ा सा इजी हो जाता है। हमारे दोनों साइड के जो पॉइंट्स हैं वो तकरीबन बन गए हैं।
अब हमने जो इसका पॉइंट वगैरह जो उखड़े हुए हैं उसको मजबूत करने के लिए हमने क्या करना है कि इसके लिए गम यूज़ कर सकते हैं हम इसके ऊपर, जिससे कि जब ये फिट होगा अपनी जगह पे तो उस गम के थ्रू ये हिलेगा नहीं अपनी जगह से, मूव कम होगा, जिसकी वजह से हमें टूटने का डर काफ़ी कम बना रहेगा। अक्सर लोग मैजिक यूज़ करते हैं या एल्फी यूज़ करते हैं, लेकिन वो चीज़ जब एक ही क्लिप यानी कि एक झटके में वो चीज़ टूट सकती है, मैजिक हो गई या उसके अलावा एल्फी हो गई, वो एक जगह एक झटके में टूट सकती है वो चीज़। तो ये चीज़ जो होती है गम वगैरह, इससे टूटने का डर नहीं होता क्योंकि एक तरह की इलास्टिसिटी वाला काम करती है, इससे टूटने का डर कम होता है और मजबूती ये लॉन्ग लास्टिंग होती है इसकी। ठीक है, अभी कुछ टाइम में अपने आप जब आप फिट करेंगे तो ये जब जिस चीज़ के साथ भी लगी होगी तो ये सूख जाएगी अपने आप ही। पे लगा के टेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, जब चार्जिंग पकड़ रहा है आप कोई क्वेश्चन करना चाहते हैं या आपको किसी काम में प्रॉब्लम हो रही है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछ सकते हैं। जज़ाकल्लाह, फ़ी अमानिल्लाह, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।